अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम बात करेंगे खांसी के यानी कफ़ के बारे में। तो बातचीत शुरू करने से पहले जो है आप लोगों से गुजारिश है कि जिन लोगों ने मेरा चैनल पहली बार या मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ ही बेल आइकन प्रेस करके जो है ऑल पे क्लिक कर दें ताकि नए आने वाली वीडियोस भी उनको आसानी से मिलती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कफ़ यानी खांसी जो है वो बज़ाते ख़ुद कोई बीमारी नहीं है, अलबत्ता लंग्स की मुख्तलिफ़ बीमारी के नतीजे में पैदा होने वाली कैफियत है जिसमें जो हमारे फेफड़े हैं वो हमारे ना कह लें आप रेस्पिरेटरी पैसेज को जो है ना क्लियर करने के लिए तेज़ी के साथ हवा को यकदम बाहर निकालते हैं, जिसको हम खांसी की कैफियत कहते हैं। खांसी को इसके असबाब के लिहाज से दो अक़साम में तकसीम किया गया है, जिसमें से जो पहली किस्म है उसको एक्यूट कफ़ यानी कि जो है ना एक्यूट कफ़ कहा जाता है। आमतौर पर एक्यूट कफ़ उस खांसी को कहा जाता है जिसको 15 से 20 दिन से ज़्यादा अरसा ना गुजरा हो शुरू हुए हुए। इसकी अलामात बहुत शदीद होती हैं। एक्यूट कफ़ यानी खांसी की जो अलामात हैं उनमें सबसे जो बुनियादी वजह जो है जो सबसे ज़्यादा पाई जाती है उसमें बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन है, जबकि दूसरी अहम वजह जो है वो मुख्तलिफ़ एलर्जीज़ हैं जिनमें हमारी जो है ना ब्रोंकाइटिस की सिचुएशन पैदा हो जाती है, यानी कि जब पोलन या डस्ट एलर्जी जो है जब हमारी सांस की नाली में जाती है तो वो उसमें ना इरिटेशन पैदा करती है जिसके नतीजे में खांसी आती है। इसके अलावा जो इसकी तीसरी किस्म है उसमें एक्यूट अस्थमा भी हो सकता है, एक्यूट नमोनिया भी हो सकता है और पल्मोनरी एडीमा भी हो सकता है। 10 से ज़्यादा सिगरेट पीने वाले अफराद में ना आमतौर पर खांसी की कैफियत पाई जाती है, जबकि इसकी दूसरी वजह जो है वो पोस्ट नेसल ड्रिप भी है। मुख्तलिफ जो है ना अफराद उनको मुख्तलिफ जो है ना क्रॉनिक हम कह सकते हैं कि केरा गिरने की कैफियत होती है। इसके अलावा क्रॉनिक ब्रोंकल अस्थमा, ट्यूबरकुलोसिस है, इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़ इसमें आ जाती है। अगर हम इसकी जो ट्रीटमेंट की बात करें तो सबसे पहले तो जो है ना खांसी के असबाब जो हैं उनको तलफ़ करने की ज़रूरत है। अगर स्मोकर्स हैं तो उनको चाहिए कि अपनी स्मोकिंग की हैबिट को ख़त्म करें। इसके अलावा अगर आपको जो है डस्ट एलर्जी है, पोलन एलर्जी है तो मास्क का इस्तेमाल करना चाहिए, ख़ास तौर पे बाहर जाते हुए घर से। आप लोगों से गुजारिश है कि इन होम्योपैथिक मेडिसिन्स को जो है ना सिम्टम्स के लिहाज से जो अगर सिम्टम मैच करें तो यूज़ करने से पहले ना क्वालिफाइड होम्योपैथिक डॉक्टर से मशवरा ज़रूर कर लें किसी भी। और अगर आप मेरे से मशवरा करना चाहें तो आप जो है ना मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज भी कर सकती हैं, तो इंशाल्लाह मैं आपकी बेहतर रहनुमाई कर दूंगा। उसकी एक वजह यह भी है कि होम्योपैथिक जो है वो टोटलिटी ऑफ सिम्टम्स पर बिलीव करती है। किसी भी एक या दो अलामात को मद्देनज़र रख कर मेडिसन यूज़ नहीं करानी चाहिए, और जब भी हम कोई मेडिसन है अगर सिम्टम्स मैच करें तो उस मेडिसन को मटीरिया मेडिका से थोरोली तमाम अलामात पढ़नी चाहिए। सिम्टम्स है उनकी एग्रीवेशन और एमिलियोरेशन, उनकी जो है टाइमिंग्स का भी जो है मद्देनज़र रखते हुए फिर सिलेक्शन ऑफ रेमेडी करना चाहिए ताकि एक मुकम्मल इलाज हो सके और जो है मुश्किल छुटकारा हासिल किया जा सके। तो चलिए हम पहली मेडिसिन को डिस्कस करते हैं जिसका नाम है एकोनाइट। एकोनाइट जो है वो सर्दियों में होने वाली खांसी में बहुत ही मुफीद है और ख़ास तौर पे अगर खांसी के साथ साथ छींके भी आएँ। ये जो है ना फ्लू की इब्तदाई अलामात को रोकने में भी बहुत ही मुआविन मेडिसन है। जो एकोनाइट पेशेंट है उसमें रात के वक्त ख़ास तौर पे खांसी बहुत ज़्यादा होती है, या पेशेंट जब पीछे की तरफ टेक लगा कर लेटे हैं या जब बेड पे लेटते और अपने सिर को पीछे की तरफ झुकाता है तो उसको खांसी की अलामात मज़ीद बढ़ जाती हैं। एकोनाइट को मदर टिंचर में यूज़ करना चाहिए और हर जो है ना हम कह सकते हैं कि इसको थोड़े से पानी में ना इसके 5 ड्रॉप्स डाल लेने चाहिए और हर घंटे बाद एक घूंट लेना। अगर खांसी की अलामात के साथ जो नोज़िया की भी फीलिंग्स हैं और वॉमिटिंग भी आ रही है तो फिर हमें एपिकॉक यूज़ करनी चाहिए। एपिकॉक पेशेंट की एक पहचान ये भी है कि उसके जब खांसी आती है या नोज़िया की फीलिंग होती है तो साथ साथ उसके चेहरे पे ना रेडिशनेस आती है। जब भी वो खांसता है तो उसके चेहरा ना रेड हो जाता है। नेज़ जो एपिकॉक का पेशेंट है ना उसके जो है चेस्ट में भी ना रैटलिंग साउंड आती है, खरखराहट की आवाज़। और अगर बहुत ही ज़्यादा खांसी के दौरे जो है वो बार बार मुसलसल खांसी आ रही है और बिल्कुल भी नहीं रुका जा रहा तो फिर हम ये वक्फा कम भी कर सकते हैं। जैसे जैसे जो है ना इसकी अलामात में जो अफाका हो तो हम इसकी जो है ना मेडिसिन के वक्फे को बढ़ा भी सकते हैं। खांसी जो है वो खुश्क है और उसके साथ ही जब खांसते हैं तो सीने में ना वो जो है एक स्टिचिंग पेन होती है, एक्सपेक्टोरेशन है वो बड़ी मुश्किल से खारिज होती है। पेशेंट जो है वो बलगम उसको फील होता है कि सीने में कुछ ना रुकावट है, ऑब्स्ट्रक्शन है, लेकिन जब वो बलगम खारिज करने की कोशिश करता है तो बलगम नहीं निकलती, तो फिर हम ब्रायोनिया मदर टिंचर यूज़ करवाएंगे।
अगर पेशेंट को जो है ना खांसी के साथ साथ जो है सांस लेने में दिक्कत पेश आ रही है और जो है वो सांस जो है वो छोटे छोटे सांस ले रहा है और सांस उसका फूल रहा है, उसके साथ साथ जो उसके हाथ और पाँव में वो भी ठंडे हुए हैं, अगर हम उनको पकड़ें तो वो हमें गर्माइश महसूस नहीं होगी, तो एंटीमोनियम टालट्रिकम यूज़ करानी चाहिए। अगर पेशेंट को जो है ना खांसी के दौरे जो है उसका दौरानिया ज़्यादा है, यानी मुसलसल खांसे ही जा रहा है और खांसी जो है वो रुकने का नाम नहीं ले रही, तो इवन के उसकी सांस उखड़ना शुरू हो जाती है और चेहरा भी रेडिश हो जाता है, तो फिर जो है ना वो ड्रोसरा बहुत अच्छा असर करती है। ड्रोसरा भी जो है ना मदर टिंचर में ही यूज़ कराना चाहिए। ड्रोसरा का जो पेशेंट है ना वो जब भी मतलब ये कि अगर कोई बात करने की कोशिश करता है, बोलने की कोशिश करता है, और जब भी उसके में अगर इवन के वो अगर हंसने रोने की या कोई भी एक्सप्रेशन ज़ाहिर करने की कोशिश करता है ना, तो बोलने की बजाय उसको एकदम खांसी आना शुरू हो जाती है और खांसी का जो दौरा है ना वो भी लंबा चलता है, तो उसमें ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। और ये तमाम मेडिसिन जो है ना ये प्लांट्स किंगडम से बिलोंग करती हैं, तो बहुत ही सेफ़ और अच्छी मेडिसिन हैं और इनको मदर टिंचर में ही यूज़ करना चाहिए। ऐसी तमाम खांसियाँ जिनमें जो है ना सीने में साथ ही वो खिंचाव महसूस होता है, लगता है कि जैसे सीने में ना कोई चीज़ को खिंचाव पड़ रहा है और ऐंठन वाली दर्दें होती हैं, तो उनमें ना मैग्नीशिया फास्ट जो है ना 6x, इसको गर्म पानी में डिज़ोल्व करके ना 4 टैबलेट्स आप इतने गर्म पानी में डिज़ोल्व कर लें और वो इसको जो है ना सिप एक सिप लेके पिलाएँ ना, अगर दिन में 3 से 4 मरतबा, तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं और बहुत अफाका होता है। ऐसी खुश्क खांसी जिसमें जो है ना आवाज़ गूंजदार हो, जैसे बार्किंग टाइप हो, और उसमें जो है ना जब खांसी नहीं आ रही और पेशेंट सांस ले रहा तो सांस में एक सीटी जैसी आवाज़ आती है मुसलसल, ऐसी खांसी जो कि हम कह लें कि अक्सर पेशेंट कहते हैं कि जी हमें हर साल जो है ना जब सर्दियाँ आती हैं तो खांसी शुरू हो जाती है, जबकि गर्मियों में हमें खांसी की शिकायत बिल्कुल भी नहीं होती। तो ऐसे पेशेंट के लिए जो सी मेडिसिन है ना वो है हेपर सल्फ। इसको भी जो है ना लो पोटेंसी में यूज़ करवाना चाहिए, 12 में हमें मिल जाए और मैक्सिमम 30 तक जाना चाहिए। अगर जो है ना खांसी के साथ येलो कलर की जो है वो बलगम आ रही है या नाक से जो है वो आप कह सकते हैं कि म्यूकस आ रही है, और पेशेंट जो है वो जब अंदर से बाहर जाता है ओपन एयर में तो बेहतर फील करता है, तो पल्स तीला जो है ना वो यूज़ करानी चाहिए पेशेंट को मदर टिंचर में। अगर जो है ना एक्सपेक्टोरेंट जो से ना पेशेंट के वो साल्टी उसको, और उसके अलावा ना दानेदार, यानी जैसे बीच में कोई साल्ट या कोई उसको लगता है कि कुछ ज़रात है उसकी जो है ना रतौबत के अंदर या हम कह सकते हैं बलगम के अंदर, और पेशेंट जो है जब वो एक गर्म आबो हवा से ना ठंडी जो है एयर में या ठंडी जगह पे जाता है तो उसकी जो है अलामात में इजाफा हो जाता है, तो फिर उसको जो है ना फास्फोरस यूज़ करवानी चाहिए और इसको हमें ना बड़ी पोटेंसी में 200 में या 1 m में यूज़ करवाना चाहिए। अगर हम 2 m में अगर हम इसको 200 में यूज़ करवा रहे हैं तो दिन में एक मरतबा इसके 5 कतरे देंगे, और अगर हम इसको जो है 1 m दे रहे हैं तो फिर एक दिन छोड़ के एक दिन ना उसको एक डोज देंगे इसकी, 5 ड्रॉप्स इतने से पानी में मिला के ना, सादा पानी। अगर खांसी के साथ जो है ना पेशेंट जो है वो उसको इंडाइजेशन की शिकायत है और उसके अलावा जो है उसकी नाक भी बंद है और नाक में जो है ना ब्लैक कलर की काफ़ी जो है वो म्यूकस, ड्राई म्यूकस जो है वो है, तो फिर जो है ना पेशेंट को नक्स वो मीका जो है वो क्यू में यूज़ करवानी चाहिए, उसके अच्छे रिजल्ट्स हैं। अगर जो है ना पेशेंट की जो है एक्सपेक्टोरेशन जो सी है ना वो जो है बलगम वगैरह स्टिकी है, यानी जब पेशेंट बलगम फेंकता है थूक, तो इवन वो उसके मुंह से ना जब नीचे फेंकता है तो एक ना तार की तरह जो है वो लंबा हो रहा होता है, अगर वो उसको ना करें तो वो स्टिकी हो उसमें, तो फिर ना स्पोंजिया टोस्टा जो है वो बहुत अच्छी इसकी मेडिसिन है। और स्पोंजिया का जो पेशेंट है ना उसको रात के वक्त जो है ना सोने के बाद या आधी रात के बाद जो है ना खांसी के दौरों में इजाफा हो जाता है, वो जो उसकी नींद में भी खलल डालता है और वो उठ के बैठना पड़ जाता है उसको। इसके अलावा जो वेट का आ गया उसमें जो है ना एक्सपेक्टोरेंट जो उनसे ना वो भी डिस्चार्ज हो रहे हैं, तो जो बायोकेमिकल साल्ट हैं जिनमें हम कह सकते हैं कैलकेरिया सल्फ है, काली सल्फ है, काली म्योर है, वो भी बहुत अच्छा उनका इफेक्ट है, तो उनको भी अगर हम जो है ना सिम्टमेटिकली यूज़ करें तो बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट मिलते हैं। तो बायोकेमिक सॉल्ट पे ना मैं एक अलहदा वीडियो आप लोगों से शेयर करूंगा और इंशाल्लाह उस पर तफसीली बात होगी। इसके अलावा जो आजकल कफ़ की एक और भी बहुत अहम जो है ना रीज़न है सामने आ रही, उसमें जो है ना एक ये स्मोक भी है, ख़ास तौर पे सर्दियों के जैसे दिन है तो स्मोक और डस्ट जो उनसी है ना ये भी जो है वो एक बहुत ही परेशानी का सबब बनती है और तकरीबन जो है ना हर फर्द ही जो है ना स्मोक से मुतासिर होता है।
तो इससे बचने के लिए जो हमें ना आप कहने के एहतियाती तदाबीर हैं, उनमें ये है कि एक तो जब आप बाहर जाएं तो मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें, और अगर आप कपड़े का मास्क यूज़ कर रहे हैं जो कि आमतौर पे ये निटिंग वाले क्लॉथ्स से बना होता है, तो उसको आप वॉश ज़रूर करा करें, जो है तकरीबन ना 2 से 3 दिन के बाद लाजमी वॉश कर। और बेहतर यही है कि आप जो है ना फ़िल्टर वाले N95 मास्क यूज़ करें। वो ना सिर्फ ये कि कोरोना वायरस में इफ़ेक्टिव है, बल्कि वो जो क्योंकि उसमें से जो एयर है वो भी फ़िल्टर होकर गुजरती है, तो वो डस्ट पार्टिकल्स को भी रोक लेता है। और दूसरी चीज़ ये है कि जो है ना आप जो है जब घर आएँ बाहर से, तो एक मामूल बना लें कि जो आप ना जो गॉगल्स करें, नाक में पानी डाल के नाक साफ़ करें। और बेहतर तो यही है कि आप जो है ना 5 वक्त की नमाज के साथ जो हम आदि मामूल बनाएं, और अगर पढ़ रहे हैं पहले से तो बहुत ही अच्छी बात है। वज़ू जो है ना वो हमारी ये म्यूकस मेम्ब्रेन के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। इसके साथ साथ जो है ना हमें जो है अपनी डाइट प्लान पर भी फोकस करना चाहिए, और ताज़ा फल और सब्ज़ियों का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए। विटामिन सी जोन सी है और विटामिन बी, ये जोन सी है बहुत ही इफ़ेक्टिव है। ऐसे साथी जिनकी म्यूकस मेम्ब्रेन बहुत ही नाजुक है, या जो जिनको ना बहुत ही जल्द जो है वो डस्ट से या जो है स्मोक से इरिटेशन होती है, उनके लिए ना आर्सेनिक एल्ब जोन सी ना बेहतरीन मेडिसन है, और इसको जो है ना 3C पोटेंसी में यूज़ करना चाहिए। और दिन में ना इसको जो है 3 से 4 मरतबा जो है ना इसके जो है 2 ड्रॉप्स जो है ना थोड़े से पानी में, वो बहुत इफ़ेक्टिव है। वीडियो कैसी लगी अपनी राय से कमेंट्स में ज़रूर आगाह करें। अगर अच्छी लगे तो दोस्तों से लाजमी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आपको अपनी अमान में रखे। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।